एक बार में 3-3 4-4 बाल्टी निकला है। बंधो भाई का चलते नहीं हो उनकी आदत बन गई फिर ना इतने पुराने सामान का तो मोट हाँ बच्चे को नीचे कर लो भाई। बच्चा किसके साथ है ये? क्यों क्या वो दिख नहीं रहा बना करने लग रहा है क्यों? चलो ही चला भाई था।